हाचिको की सच्ची कहानी। हाचिको एक जापानी अकिता कुत्ता था जो 20वीं सदी की शुरुआत में टोक्यो, जापान में रहता था। वह अपने मालिक हिदेसाबुरो उएनो के प्रति अपनी अटूट वफादारी के लिए जाना जाता है। हर सुबह हाचिको यूनो के साथ शिबुया ट्रेन स्टेशन जाता था, जहां यूनो काम करने के लिए ट्रेन लेता था। हाचिको दिन के अंत में यूनो के घर लौटने के लिए स्टेशन पर इंतजार करेगा। एक दिन यूनो की काम के दौरान अचानक मृत्यु हो गई। हाचिको अगले 9 वर्षों तक हर दिन ट्रेन स्टेशन पर यूनो का इंतजार करता रहा, हालांकि यूनो कभी वापस नहीं लौटा। हाचिको की वफादारी की कहानी जापान में एक राष्ट्रीय सनसनी बन गई और वह सच्ची दोस्ती और भक्ति का प्रतीक बन गया।